गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। 5 वोवेल्स में से आज जो है हम लोग पढ़ने वाले हैं ई लेटर साउंड। और ई लेटर का साउंड आता है ए। क्या आता है? ए। कल हमने ए लेटर साउंड में जाना था, उसका साउंड आ रहा था ए, है ना। आज जो है, आज देखिए हमने कई सारे शब्द लिखे हैं इसमें से, जैसे BEG है कि नहीं। तो बी से साउंड आया ब, ई से साउंड आया ए, और जी से साउंड आया ग। तो ये हो गया ब ए ग, तो हो गया बेग, है ना, बेग। अब अगला जैसे है, नीचे है MEN, तो क्या पढ़ेंगे? मेन। TEN तो टेन। KEG तो केग। DEN तो डेन। GEN तो जेन। HEN तो हेन। JET जेट। LET लेट। उसके बाद क्या है? LEG लेग। लेग। लैग नहीं पढ़ेंगे, लेग। हाँ। PEN पेन। SET सेट। VEG वेज। YET येट। WET वेट। वेट नहीं भैया, वेट। GEM जेम। WEL वेल। YES यस। EGG एग। BET बेट। MET मेट। FED फेड। DESK डेस्क। BEST बेस्ट। TEST टेस्ट। REST रेस्ट। क्या नाम हो आपका? सचिन कुमार महतो। सचिन। BEG क्या पढ़ेंगे? बेग। आप बताइए। LET क्या पढ़ेंगे? लेट। गुड। MEN क्या पढ़ेंगे? मैन। मैन। अच्छा, आप बताइए TEN क्या पढ़ेंगे? टेन। आप बताइए HEN क्या पढ़ेंगे? हैन। आप जवाब नहीं देंगे, इनको पूछा HEN हैन, है ना। BEN बेन। GEN जेन। गुड। लास्ट बेंच, आप बताइए PEN पेन। पेन नहीं बोलोगे, कितनी बार बताऊं? पेन। पेन बोलिए, पेन। आप बताइए BEST क्या पढ़ेंगे? बेस्ट। गुड। TEST क्या पढ़ेंगे? क्या पढ़ेंगे? टेस्ट। गुड। REST क्या पढ़ेंगे? रेस्ट। गुड। स्टार्ट। BEG बेग। गुड। MAN मैन। MEN MEN मैन। गुड। EEN कैन। गुड। KEG केग। गुड। DEG जेड। DEN डेन। गुड। क्लैपिंग। अब पंकज भैया पढ़ेंगे, पढ़िए। GEN जेन। HEN हैन। JET जेट। LET लेट। LEG लेग। PEN पेन। SET सेट। VEG वेग। गुड। क्लैपिंग। अब पीयूष भैया पढ़ेंगे, पढ़िए। GET नहीं नहीं, YET। वेट। हाँ। WET वेट। GEM जेम। WEL वेल। PET PET पेट। GES सॉरी, YES। YES EEE BET DET डेट बेट। MET मेट। FED FED फेट। गुड। क्लैपिंग। अब सूरज पढ़ेंगे, पढ़िए। DEST डैश। BEST बेस्ट। गुड। TEST टेस्ट। REST रेस्ट। गुड। चलिए, अब रंजन पढ़ेंगे, पढ़िए। MEN मैन। और ऊपर वाला? हाँ। BEG बेग। गुड। MEN मैन। गुड। TEN कैन। यस। FEG टैप नहीं भैया,
के ई जी, K E G cat. हाँ, B E N Ben. डी ई एन डेन, G N Jen. H E N Hen. J E T Jet. L E T Let. अंगुली रखते हुए पढ़िए, नहीं, एल ई जी लेग, L E T leg. T E N Ten. S E T set. वी ई जी, वी ई जी विच। अब आदित्य भैया पढ़ेंगे, पढ़िए, Y A T yet. डब्ल्यू W E T yet. G E N Gem. W E L well. P E T pet. Y E S yes. E double G egg. L E T let. बी ई टी, B A T bet. M E T met. F E B T bet. गुड। विक्की कुमार, चलिए, हाँ, लास्ट वाला पढ़िए उसको। D E S K dash. B E S T best. T E S T test. R E S T test. गुड। अब सचिन पढ़ेंगे, पढ़िए, B E G bag. M E N man. T E N den. K E G cat. D E N den. ठीक है, गुड। सर हम ही पढ़ेंगे। पढ़िए, नाम में जी ई एन, ये नाम सर हाँ, H E N head. गुड, J E T Z. हाँ, L E T leg. यस, एल ई जी, leg. यस, P E N pen. S E T Z. हाँ, W E नहीं नहीं, बी E E T Z. वेज, गुड, पढ़ ली।